हाय गाइस, ये मेरा स्नैक प्लांट है। इसे केयर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। ये इंडोर प्लांट भी है, आउटडोर भी प्लांट भी है, इसलिए आप इजीली लगा सकते हैं। इसमें वीकेंड में भी वाटरिंग कर सकते हैं। इसके एक प्लांट लगाने से कई प्लांट ग्रो कर जाते हैं। आप देख सकते हैं, ये प्लांट मैंने एक लगाया था, देखिए कितना फैल गया है। ये ज़मीन में लगा हुआ है तो अच्छे से फैला हुआ है। गमले में भी यदि आप एक प्लांट लगाएंगे तो पूरा गमला फुल हो जाएगा। थैंक यू।